good morning to all of you. So, in the last lecture, we completed the preparation reactions of carboxylic acid. Okay, and today we are going to start chemical properties of carboxylic acid, and that first chemical property is acidic nature of carboxylic acid. कार्बोक्सिलिक एसिड। अब यहाँ पे सबसे पहली बात, एसिडिक नेचर तो है ही, लेकिन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर नंबर वन पोजीशन के ऊपर है। तो इन अ प्रीवियस चैप्टर अल्कोहल, फिनॉल एंड ईथर, इन दैट अल्कोहल एंड फिनॉल्स आर ऑल्सो acidic in nature, लेकिन फिनॉल जिसके पास रेजोनेंस है, फिनॉक्साइड आयन जिसके पास रेजोनेंस है और स्टेबिलिटी भी ज्यादा है, तो भी वो सेकंड नंबर पे है। तो ऐसा यहाँ पे क्या हुआ होगा COOH के अंदर, जिसकी वजह से कार्बोक्सिलिक एसिड जो है वो फर्स्ट नंबर पे आया। स्टेबिलिटी तो है इसके पास भी, एंड वी ऑल नो दैट द केमिकल प्रॉपर्टीज डिपेंड्स ऑन द स्ट्रक्चर। तो स्ट्रक्चर क्या है, देखो स्ट्रक्चर C डबल बॉन्ड OH स्ट्रक्चर, इसके पास भी रेजोनेंस है C डबल बॉन्ड OH। इसके पास भी रेजोनेंस तो है ही, या तो फिर ऐसा स्केलेटल स्ट्रक्चर ड्रॉ करो तो भी आप लोगों को पता चलेगा। तो रेजोनेंस जिसके पास है, कंपेयर दिस विथ फिनॉक्साइड आयन। फिर जब आप लोग इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हो तो ये भाई साहब इधर आ जाते हैं और ये नेगेटिव चार्ज घूमता रहता है, नहीं घूमता, फिनॉक्साइड में नहीं घूमता, बात याद रखना, फिनॉल के अंदर घूमता रहता है। ये डबल बॉन्ड यहाँ से फिक्स हो जाएगा, फिर यहाँ से आगे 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 बढ़ता रहेगा और फिनॉल के अंदर हमें मिलता है नेगेटिव चार्ज। यहाँ पे मतलब क्या है कि यहाँ पे आप लोगों को नेगेटिव चार्ज जो है ना, नेगेटिव चार्ज इज ऑन कार्बन, लेकिन यहाँ पे क्या है, नेगेटिव चार्ज इज ऑन ऑक्सीजन। ऑक्सीजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव देन कार्बन, तो उतना स्ट्रांग होगा। इसलिए अकॉर्डिंग टू द रेजोनेंस, दिस इज द फैक्टर ऑफ मोर एसिडिक नेचर देन फिनॉक्साइड। रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स आप लोगों को आने चाहिए। तो ये बात है कि रेजोनेंस, ड्यू टू रेजोनेंस स्टेबिलिटी उतनी अच्छी तरह अचीव करता है। ओके, दूसरी बात कि जब आप लोग इसको एक्वियस फॉर्म के अंदर लेके जाते हो, वाटर के अंदर मान लो इसको डाला, तो क्या होगा, यहाँ पे RCOO माइनस H3O प्लस। अब इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू लिखो, तो CH3COO माइनस प्रोडक्ट अपॉन रिएक्टेंट कंसंट्रेशन, इक्विलिब्रियम चैप्टर आप लोगों को, अरे CH3, अरे यहाँ पे CH3 कर दो। ओके, तो
इसको हम लोग क्या बोलते हैं, के ए, एंड के ए इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द कंसंट्रेशन ऑफ H3O प्लस। तो मोर द वैल्यू ऑफ ए के ए मोर एसिडिक। ये तो कहीं पे भी अप्लाई होता है, कहीं पे भी अप्लाई होता है। तो एक ये बेसिस के ऊपर है, रिएक्शन के बेसिस के ऊपर कि हाँ। एक और बात, अ कंपाउंड कैन easily lose H प्लस। इजीली लूज कर दे तो भी, क्योंकि एसिड्स क्या करते हैं, लूजेस H प्लस। तो जितना जल्दी वो H प्लस लूज करेगा उतना ही वो मोर एसिडिक बनता जाएगा। तो मतलब क्या है कि इफ दिस अल्काइल ग्रुप RCOOH हमने लिखा, if this alkyl group is electron withdrawing group, तो क्या होगा, देखो अब यहाँ पे कोई भी एक ऐसा फंक्शनल ग्रुप ले लो जो EWG इफेक्ट शो करता हो और उसके साथ COO, हम इसको स्ट्रक्चर में दिखाते हैं, देखो मजा आएगा। यहाँ पे होगा माइनस, या तो फिर यहाँ पे H ही लिखो क्योंकि H प्लस लूज करना। तो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ से खींच रहा होगा कार्बन के पास से, तो ये कार्बन इसके ऊपर अटैक करेगा या इसके ऊपर अटैक करेगा। तो अगर इसके ऊपर अच्छी तरह से अटैक करता है तो ये क्या करेगा, कार्बन इसके इलेक्ट्रॉन को खींचने की ट्राई करेगा। ओके, तो ये हाइड्रोजन को बोलेगा भाई तू जा, छोड़ देगा हाइड्रोजन। तो जितना अच्छा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होगा, ये जितना स्ट्रॉन्ग होगा उतना ही कार्बोक्सिलिक एसिड जो है वो इजीली H प्लस को लूज कर पाएगा। ओके, या तो इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप होगा तो इजीली H प्लस लूज नहीं कर पाएगा। तो ये बात आप लोगों को याद रखनी है कि EWG ग्रुप जितना स्ट्रॉन्ग होगा तो वो इजीली लूजेस H प्लस एंड देयरफॉर बिकम्स एसिड। तो EWG, तो उसका जो ट्रेंड है वो आप लोगों को मैं यहाँ पे लिखवा देता हूँ। मोस्टली ये कंपाउंड्स आप लोगों को मिलेंगे और टेक्स्ट बुक में भी आप लोगों को दिया गया है। फ्रेंड, EWG ग्रुप का सबसे पहले आएगा फिनाइल सबसे कम, देन हेलोजन, उसके बाद CN, उसके बाद NO2 एंड टेक्स्ट बुक में आप लोगों को दिया गया है CF3। तो ये सभी ग्रुप यहाँ पे लिखे हुए हों तो बहुत अच्छी तरह से H हाइड्रोजन लूज कर सकते हैं। नाउ मूव ऑन टू थर्ड फैक्टर क्या है, ऑन द बेसिस ऑफ द रिएक्शंस एसिडिक नेचर ऑफ, on the basis of reactions। रिएक्शन के अंदर हम लोग क्या करेंगे, कंपेयर करो। मैं शॉर्ट टेक्निक बता दूं, कंपेयर अल्कोहल ROH, कंपेयर फिनॉल AROH एंड कंपेयर COOH। इन तीनों की जब आप लोग रिएक्शंस को कंपेयर करोगे तो आप लोगों को ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि एसिडिक नेचर क्यों शो करते हैं। अब कोई भी एसिड है तो क्या करता है, H प्लस लूज करता है इजीली। तो हम लोग तीनों का रिएक्शन सबसे पहले करवाएंगे एक्टिव मेटल के साथ, रिएक्शन विथ एक्टिव मेटल। तो
ये तीनों रिएक्शन देते हैं एक्टिव मेटल के साथ, लेकिन दिस इज वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट कोएफिशिएंट ROH प्लस Na, तो 2 मोल्स ऑफ RONA। अगर यहाँ पे 2 मोल्स ऑफ AROH लिया जाए तो 2 मोल्स ऑफ ARONA, 2 मोल्स ऑफ RCOOH लिया जाए तो 2 moles of RCOONA, एंड तीनों के तीनों क्या देते हैं प्लस H2। ओके, अब सेकेंड रिएक्शन विथ एक्वियस अल्कली, मतलब NaOH KOH स्ट्रॉन्ग। तो अल्कोहल भाई साहब ये रिएक्शन नहीं देते हैं NaOH KOH के साथ, तो ArOH प्लस NaOH, डाउस प्रोसेस आप लोगों को याद होना चाहिए। तो ये क्या देता है ArOMa प्लस H2O, RCOOH NaOH RCOONA प्लस H2O। ओके, थर्ड रिएक्शन के ऊपर जाओ। थर्ड रिएक्शन, अब हमें फिनॉल का एक कैरेक्टर ही पता है, क्योंकि फिनॉल जो है वो कार्बोनेट्स के साथ रिएक्शन नहीं देगा। क्या कार्बोनेट्स के साथ ये रिएक्शन नहीं देगा, तो कौन देगा RCOOH ही देगा, Na2CO3 NaHCO3 हो तो क्या देता है RCOONA प्लस H2O प्लस CO। So we can distinguish carboxylic acid or phenol using this reaction। MCQ बहुत अच्छा बन सकता है। ओके, नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी के अंदर हम लोग रिएक्शन देखते हैं विथ, नेक्स्ट ये Na2CO3 या कार्बोनेट्स के साथ रिएक्शन था, रिएक्शंस विथ PCl3 PCl5 SOCl2। ये रिएक्शन हम लोगों ने अल्कोहल में भी देखा। 3 moles of RCOOH प्लस PCl3 करो तो R क्या बनेगा यहाँ पे COCl, RCOCl प्लस H3PO3 बनेगा यहाँ पे, PCl3 है तो, एंड दिस इज वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट, यहाँ पे 3 बनेगा। एक एग्जांपल लेते हैं, 3 moles of CH3COOH प्लस PCl3, 3 moles of CH3COCl, नाम क्या हो जाएगा इसका इथेनॉइल क्लोराइड प्लस H3PO3। बहुत इजी पोर्शन है कार्बोक्सिलिक एसिड का, टोटली डिपेंड्स ऑन प्रीवियस कॉन्सेप्ट्स, प्रीवियस कॉन्सेप्ट के ऊपर डिपेंड है। POCl3 obtained when reacts with PCl5। चलो R 3 moles COOH plus PCl5 delta 3 moles of RCOCl plus POCl3 plus HCl, 3 moles of CH3COOH plus PCl5 delta CH3COCl plus POCl3 and HCl।
यहाँ पे अगर फिनाइल रिंग है तो भी बेंजोइक एसिड प्लस PCl5 डेल्टा 3 मोल्स ऑफ बेंजोइल क्लोराइड, बेंजोइल क्लोराइड बनेगा प्लस POCl3 प्लस HCl। बेस्ट मेथड टू प्रिपेयर RCOCl, रिएक्शन किसके साथ कराएंगे, RCOOH प्लस SOCl2, RCOCl प्लस SO2 गैस प्लस HCl गैस यहाँ से बनता है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। CH3COOH प्लस SOCl2 R bond CH3COCl SO2 गैस प्लस HCl गैस। बेस्ट मेथड। सिंपल, टेक्स्ट बुक में देखोगे पढ़ोगे तो भी आप लोगों को ये बात समझ में आ जाएगी। डन। तो आज हम लोग यहाँ तक ही रखते हैं। ओके, थैंक यू वेरी मच।